हाय एवरीवन, वेलकम टू जीके संसार। फ्रेंड्स, आज का जो सेशन है वो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज के सेशन में आपको वैसे 25 साइंस के क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे जो कि रेलवे ग्रुप डी और सीटेट एग्जाम के लिए मोस्ट एक्सपेक्टेड है और इन क्वेश्चंस के एग्जाम में आने के भी पूरे चांसेस हैं। इसलिए फ्रेंड्स, अगर आप अपने मार्क्स एग्जाम में इंक्रीज करना चाहते हैं तो ये वीडियो बिना स्किप किए एंड तक देखें। तो चलिए फ्रेंड्स, हम लोग शुरू करते हैं हमारा आज का सेशन। हमारे आज के सेशन का पहला क्वेश्चन है, पिक्नोमीटर नामक उपकरण का प्रयोग किसे मापने के लिए किया जाता है? ऑप्शन है ऊर्जा, घनत्व, ऊष्मा या गति। तो पिक्नोमीटर नामक उपकरण का जो प्रयोग किया जाता है वो किया जाता है घनत्व को मापने के लिए, यानी डेंसिटी को मापने के लिए हम लोग पिक्नोमीटर नामक उपकरण का प्रयोग करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑटोमोबाइलों या मोटर कारों में हाइड्रोलिक ब्रेकों के कार्य कारण पर कौन सा नियम लागू होता है? ऑप्शन है ऊष्मा का नियम, पास्कल का नियम, आवेश का नियम या गति का नियम। तो फ्रेंड्स, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी पास्कल का नियम। यानी ऑटोमोबाइलों या मोटर कारों में हाइड्रोलिक ब्रेकों के कार्य कारण पर पास्कल का नियम लागू होता है। चलिए फ्रेंड्स, हम लोग आगे बढ़ते हैं। बस में ड्राइवर के पास लगा दर्पण होता है, यानी बस में ड्राइवर के जो पास लगा दर्पण होता है वो कैसा दर्पण होता है? ऑप्शन है उत्तल दर्पण, सामान्य दर्पण, अवतल दर्पण या कैमरा। तो फ्रेंड्स, बस में जो ड्राइवर के पास लगा दर्पण होता है वह होता है उत्तल दर्पण। चलिए फ्रेंड्स, हम लोग आगे बढ़ते हैं। रात के समय आवासीय क्षेत्र में शोर का अनुमानित स्तर है, यानी रात के समय आवासीय क्षेत्र में शोर का अनुमानित स्तर क्या है? ऑप्शन है 54 dB, 45 dB, 37 dB या 39 dB। तो फ्रेंड्स, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी 45 dB। यानी रात के समय आवासीय क्षेत्र में शोर का अनुमानित स्तर 45 dB होता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, सूर्य की ऊष्मा पृथ्वी पर कैसे पहुंचती है? ऑप्शन है तेज गति के द्वारा, विकिरणों के द्वारा, तरंगों के द्वारा या कम गति के द्वारा। तो फ्रेंड्स, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी विकिरणों के द्वारा। यानी सूर्य की ऊष्मा पृथ्वी पर विकिरणों के द्वारा पहुंचती है। हमारा अगला क्वेश्चन है, बॉल पेन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ऑप्शन है पृष्ठीय तनाव, बाहरी तनाव, आंतरिक तनाव या घर्षण। इसका करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए, यानी पृष्ठीय तनाव, जिसे सरफेस टेंशन भी कहते हैं। यानी बॉल पेन जो है वो पृष्ठीय तनाव के सिद्धांत पे कार्य करता है। फ्रेंड्स, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, रॉकेट की गति पर कौन सा संरक्षण सिद्धांत लागू होता है? ऑप्शन है संवेग का संरक्षण, वेग का संरक्षण, गति का संरक्षण या अभिकेंद्र। तो इसका करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए, यानी संवेग का संरक्षण। यानी रॉकेट की गति पर संवेग के संरक्षण का सिद्धांत लागू होता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, न्यूक्लियस के बाहर डीएनए कहाँ मिलता है? ऑप्शन है गोल्जी काय, माइटोकॉन्ड्रिया, राइबोसोम या अंतर्द्रव्य जालिक। तो इसका करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी, यानी माइटोकॉन्ड्रिया। यानी न्यूक्लियस के बाहर डीएनए माइटोकॉन्ड्रिया में मिलता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पशु प्रोटीन को प्रथम श्रेणी का प्रोटीन माना जाता है क्योंकि यह, ऑप्शन है सुपाच्य होता है, खाने में स्वादिष्ट होता है, बाजार में सस्ता मिलता है या अनिवार्य एमिनो एसिड से भरपूर होता है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी, यानी अनिवार्य एमिनो एसिड से भरपूर होता है यह। यानी पशु प्रोटीन को प्रथम श्रेणी का प्रोटीन माना जाता है क्योंकि यह अनिवार्य एमिनो एसिड से भरपूर होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्वसन की अभिक्रिया में खाद्य पदार्थों की परिणति क्या होती है? ऑप्शन है विघटन, परिवर्तन, संश्लेषण या प्रकाश संश्लेषण। तो इसका करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए, यानी विघटन, यानी डीकम्पोजिशन। यानी श्वसन की अभिक्रिया में खाद्य पदार्थों की परिणति विघटन होती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाद्य पदार्थों का पौधों में स्थानांतरण का मुख्य रूप कौन सा है? ऑप्शन है सुक्रोज, ग्लूकोज, स्टार्च या प्रोटीन। इसका करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी, यानी स्टार्च। यानी खाद्य पदार्थों का पौधों में स्थानांतरण का जो मुख्य रूप है वह है स्टार्च। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है,
एक स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप यानी ब्लड प्रेशर होता है कितना? ऑप्शन है 80/70, 120/80, 300/150 या 130/180। इसका करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी, यानी 120/80। यानी एक स्वस्थ मनुष्य का जो ब्लड प्रेशर होता है वह होता है 120/80। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्विनाम पद्धति के प्रतिपालक है, यानी द्विनाम पद्धति को किसने दिया था? ऑप्शन है हिप्पोक्रेटस, डार्विन, लिनियस या थियोफ्रेस्टस। तो इसका करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी, यानी लिनियस। यानी द्विनाम पद्धति जो है वो लिनियस के द्वारा दिया गया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण किसके द्वारा होता है? ऑप्शन है कूटपाद, सीलिया, गुदाद्वार या कोशिका मुंह। तो इसका करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए, यानी कूटपाद। यानी अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण उसके कूटपाद द्वारा होता है। चलिए फ्रेंड्स हम लोग आगे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, हार्मोन शब्द का नामकरण किसने किया था? ऑप्शन है ब्राउन पोर्टर, रॉबर्ट, बेलिस एवं स्टर्लिंग या अरस्तु। इसका करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी, यानी बेलिस एवं स्टर्लिंग। यानी हार्मोन शब्द का जो नामकरण हुआ था वो किया था बेलिस एवं स्टर्लिंग ने। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथक्करण का नियम किसने दिया था? ऑप्शन है डार्विन, बेबीलोनियन, मेंडल या एसिडियंस। हमारा करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी मेंडल। यानी पृथक्करण का नियम जो था वो मेंडल ने दिया था। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वनस्पति संवर्धन से संबंधित विज्ञान की शाखा को कहते हैं? ऑप्शन से फ्लोरिकल्चर, हॉर्टिकल्चर, ओलेरिकल्चर या एग्रीकल्चर। इसका करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी, यानी हॉर्टिकल्चर। यानी वनस्पति संवर्धन से संबंधित विज्ञान की शाखा को हम लोग हॉर्टिकल्चर कहते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, टॉर्च से किस प्रकार के प्रकाश पुंज की प्राप्ति होती है? ऑप्शन है अपसृत प्रकाश पुंज, संसृत प्रकाश पुंज, समांतर प्रकाश पुंज या सभी कथन सत्य हैं। इसका करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी, यानी संसृत प्रकाश पुंज। यानी टॉर्च से संसृत प्रकाश पुंज की प्राप्ति होती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वास्तविक प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होती है? ऑप्शन है सीधा और उल्टा, सीधा, उल्टा या उल्टा और सीधा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी, यानी उल्टा। यानी वास्तविक प्रतिबिंब की जो प्रकृति होती है वो उल्टी होती है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तल लेंस की क्षमता कैसी होती है? ऑप्शन है शून्य, ऋणात्मक, धनात्मक या अन्य। तो इसका करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर सी, यानी धनात्मक। यानी उत्तल लेंस की जो क्षमता होती है वो होती है धनात्मक। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण के नियम के अनुसार दो वस्तुओं के बीच का बल क्या होता है? ऑप्शन है उनकी द्रव्यमान के गुणज के समानुपातिक, उनके बीच की दूरी के समानुपातिक, उनकी त्रिज्याओं के गुणज के समानुपातिक या उनके बलों के गुणज के समानुपातिक। इसका करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए, यानी उनकी द्रव्यमान के गुणज के समानुपातिक। यानी न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण के नियम के अनुसार दो वस्तुओं के बीच का जो बल होता है वह होता है उनके द्रव्यमान यानी मास के गुणज के समानुपातिक। चलिए फ्रेंड्स हम लोग आगे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि निम्न माध्यमों में से किस में यात्रा नहीं कर सकती है? ऑप्शन है ठोस, द्रव, गैस या निर्वात। इसका करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर डी, यानी निर्वात। यानी ध्वनि जो है तो निर्वात में यात्रा नहीं कर सकती है। इससे एक और क्वेश्चन यहाँ पे होता है कि ध्वनि ठोस में यात्रा कर सकती है, द्रव में भी यात्रा कर सकती है और गैस में भी यात्रा कर सकती है, लेकिन निर्वात में यात्रा नहीं कर सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी धातु हथेली में पिघल जाती है? ऑप्शन है एल्यूमिनियम, सोडियम, पोटेशियम या मैग्नीशियम। तो इसका करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर बी, यानी सोडियम।
यानी सोडियम जो धातु है वह हथेली पे पिघल जाती है। चलिए फ्रेंड्स, हम लोग बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर के गुर्दे इनमें से कौन सा कार्य करते हैं? ऑप्शन है उत्सर्जन, श्वसन, पाचन या परिवहन। तो आई थिंक इसका आंसर आप लोग जानते ही होंगे फ्रेंड्स। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए यानी उत्सर्जन। यानी मानव शरीर के जो गुर्दे होते हैं वो उत्सर्जन का कार्य करते हैं। चलिए फ्रेंड्स, हम लोग बढ़ते हैं हम इस सेशन के लास्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा लास्ट क्वेश्चन है, शुद्ध जल किस तापमान फ़ारेनहाइट में जमता है? ऑप्शन है 32, 0, 48, 37। तो इसका करेक्ट आंसर होगा फ्रेंड्स ऑप्शन नंबर ए यानी 32। यानी शुद्ध जल जो होता है वो 32 फ़ारेनहाइट पर जमता है। इस तरह से आज का सेशन हमारा ख़त्म हुआ फ्रेंड्स। अगर ये सेशन आप लोगों को पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और अगर इसके रिगार्डिंग कोई आपके पास सजेशन हो तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। एक और बात फ्रेंड्स, आप लोग हमें अनअकैडमी पे भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो ठीक है फ्रेंड्स, हम लोग मिलते हैं हमारे